पोजीशन में हमारा वेल्डर टेस्ट होता है। तो आइए समझते हैं फ्लैट पोजीशन कैसा होता है। फ्लैट पोजीशन यदि आप दोनों हाथों को ऐसे करेंगे, ऐसे मिलाएंगे, ये हमारा फ्लैट पोजीशन हो गया। और हॉरिजॉन्टल पोजीशन कैसा होता है, ऐसा ऐसा हॉरिजॉन्टल पोजीशन होता है। फिर इसी को ऐसे कर देंगे तो ये हमारा वर्टिकल पोजीशन हो गया, दो प्लेट हो गया। और इसको ऐसे कर देंगे तो ओवरहेड पोजीशन हो गया। बहुत ईजी है। फ्लैट, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, ओवरहेड।